नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल डंके की चोट पे में आपका तहे दिल से स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे मथुरा का पेड़ा बनाने के बारे में। इस वीडियो को लास्ट तक देखें। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे YouTube चैनल डंके की चोट पे तुरंत सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर मैं आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव जानकारी वाले वीडियो रोज लेकर आते रहते हैं। पेड़ा बनाने में मुख्य रूप से मावा खोया का इस्तेमाल किया जाता है और इसे घर पर आसानी से बनाया जा सकता है। तो लीजिए, आपके लिए हाजिर है मथुरा पेड़ा रेसिपी। आवश्यक सामग्री इंग्रेडिएंट्स: मावा खोया 500 ग्राम, शक्कर 500 ग्राम, दूध आधा कप, छोटी इलायची 8 रिंग 10 नग। मथुरा का पेड़ा बनाने की विधि। मथुरा के पेड़ा की खास बात यह है कि इसे बनाने में शक्कर की जगह पर बूरा का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको बाजार में बूरा नहीं मिलता है तो आप उसे घर पर भी बना सकते हैं। बूरा बनाने के लिए एक कढ़ाई में शक्कर और पौने 4 एक 3/4 कप पानी मिलाकर गर्म करें और उसे बीच बीच में चलाते रहें। जब शक्कर के घोल में उबाल आने लगे, उसमें एक बड़ा चम्मच दूध डाल दें। घोल के ऊपर तैराई गंदगी को निकाल दें और इसे 7 से 8 मिनट पका लें। अब तक घोल जमने की हालत में आ जाएगा। अब गैस बंद कर दें और दूध को गैस से उतार कर अलग रख दें। अब एक छोटा चम्मच घी शक्कर के घोल में मिला दें और उसे चलाते हुए ठंडा करें। ठंडा होने पर शक्कर का घोल बूरा में बदल जाएगा। अब एक भारी तले की कढ़ाई में मावा खोया डालकर उसे चलाते हुए भून लें। जब मावा खोया का रंग बदलने लगे, उसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते रहें। मावा को चलाते हुए तब तक भूनें जब तक वह हल्का भूरे रंग का न हो जाए। उसके बाद गैस बंद कर दें और मावा को ठंडा होने दें। अब तैयार बूरा में से आधा कप बूरा निकाल लें और बाकी का बूरा मावा में डाल दें। साथ ही इलायची कुटी हुई भी मावा में मिला दें और अच्छी तरह से चला दें। अब आपके पेड़े बनने के लिए तैयार हैं। पेड़े बनाने के लिए मावा के मिश्रण से छोटे नींबू के बराबर मिश्रण लें और उसे हथेलियों से गोल कर लें। इसके बाद पेड़े को बचे हुए बूरे में रखें और इस तरह से चलाएं जिससे बूरा उसके चारों ओर लिपट जाए। अब पेड़े को एक हथेली में रखकर ऊपर से दूसरे हाथ से दबाएं और उसे चपटा कर लें। इसी तरह से सारे मिश्रण के पेड़े तैयार कर लें और उन्हें 2 से 3 घंटे के लिए पंखे के नीचे रख दें। बाजार में पेड़ा बनाने के सांचे भी मिलते हैं। अगर सांचा मिल जाए तो उसमें मावा के मिश्रण को भरकर भी आप पेड़े बना सकते हैं। लीजिए, स्वादिष्ट मथुरा के पेड़े अंडस्को मथुरा के पीठ तैयार हैं। चाहे तो आप इन्हें तुरंत इस्तेमाल करें या फिर एयर टाइट कंटेनर में रखकर 15 से 20 दिनों तक आनंद लें। उद्धरण चिन्ह। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर जैसी जगहों पर शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूले, हम जल्द से जल्द जवाब देंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक हमारा YouTube चैनल डंके की चोट पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि रोजाना हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।